नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आपका मेरे YouTube चैनल कुणाल टेक्निकल सॉल्यूशन में। तो दोस्तों आज जो है हमारे पास एक डेल का डेस्कटॉप आया था सर्विस होने के लिए। तो अब जो है मैं आपको इसको असेंबल करके दिखाऊंगा कि आप जो है डेल के ब्रांडेड सिस्टम को किस तरीके से असेंबल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। मैं आपको पूरे अच्छे तरीके से बताऊंगा कि आप जो है किस तरीके से जो है डेल के ब्रांडेड सिस्टम को असेंबल कर सकते हैं।
दोस्तों जैसा कि आपने देखा मैंने कितने आसान तरीके से जो है आज डेल का एक ब्रांडेड सिस्टम आपको जो है असेंबल करके दिखाया है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि डेल के ब्रांडेड सिस्टम को कैसे असेंबल करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।